अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ कावे की रेसिपी शेयर करूंगी। सबसे पहले मैंने एक फ्राई पैन में 1 गिलास पानी का डाल दिया है। पानी जब नीम गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें शामिल करूंगी 2 सब्ज़ इलायची। इतना ज़बरदस्त और पावरफुल ये कावा होगा कि आप खुद इसका रिज़ल्ट चेक करेंगे। जितना मर्ज़ी नज़ला ज़ुकाम होगा सब ठीक होगा। 2 मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं लौंग। आप देखेंगे इससे आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी जितना मर्ज़ी हो सब ख़त्म हो जाएगा। अब मैंने इसमें शामिल किया है मलट्ठी। ये तमाम जो बाज़ार में शॉप वगैरह होती हैं उधर पर आसानी से मिल जाती है। इसको थोड़ी सख्त होती है तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा कूट लिया है। अब मैंने इसमें शामिल की है 1 छोटा चम्मच सौंफ और 1 चुटकी पत्ती। घर वाली पत्ती आप शामिल करें। जब पानी थोड़ा देखिए पकना शुरू हो गया आपने इसको 5 से 7 मिनट पकाना है। आप चाहें इसको एक दफ़ा पका के रख लें, कोई मसला नहीं। आप सारा दिन यूज़ करें, 2 बार आप इसको पिएं सुबह शाम। आप देखेंगे जितना मर्ज़ी नज़ला ज़ुकाम पुराना हो वो ख़त्म हो जाएगा, आपका गला ठीक हो जाएगा। आप छोटे बच्चों को दें। जैसे जैसे मौसम चेंज हो रहा है, सर्दियाँ आ रही हैं, आप बच्चों को एक दफ़ा पका के रख लें तो आप बच्चों को सुबह थोड़ा दें और थोड़ा रात को दें। खुद भी पिए, बड़े भी पिए, छोटे भी पिए। अब मैंने इसमें शामिल किया 1 टीस्पून शुगर। तो आप चाहें तो शुगर फ्री भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे इसमें शहद भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि इसका इतना ज़बरदस्त पावरफुल ये कावा होगा कि आपका गला नज़ला ज़ुकाम ठीक हो जाएगा। आपको मेडिसिन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।